ये है भाई 4x4 1 इंची श्री यमुना जी का वाटर पंप। ये रोटावेटर की शाफ्ट आ गई जी आपकी। तीन बैरिंग का पंखा है जी। जिम्पैक्स की ओरिजिनल बेल्टें हैं। 4x4 ये बैरिंग आ गया जी। 2 बेल्ट का 3 बैरिंग का पंखा है जी। 130 किलो वजन है जी इसमें। श्री यमुना जी।